सूरह अल अहज़ाब, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बेइंतहा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। या अय्युहन नबी उत्तकिल्लाह, इत्तकिल्लाह वला तुतिअल काफिरीन वल मुनाफिकीन, इन्नल्लाह काना अलीमन हकीमा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह का तकवा इख्तियार कीजिए, कुफार और मुनाफिकीन की इताअत न कीजिए, यानी इनसे डरने की जरूरत नहीं, अल्लाह से डरे। हकीकत में अलीम और हकीम तो अल्लाह ही है, लिहाजा जो अहकामात वो आपको दे रहा है उसे बेलाग तरीके पर खोल कर लोगों के सामने बयान कर दीजिए, चाहे उस पर कितनी ही मुखालफत क्यों ना हो। पैरवी कीजिए उस बात की जिसका इशारा तुम्हारे रब की तरफ से तुम्हें किया जा रहा है। अल्लाह हर उस बात से बाखबर है जो तुम लोग करते हो। अल्लाह पर तवक्कुल करो, अल्लाह ही वकील होने के लिए काफी है। अल्लाह ने किसी शख्स के धड़ में दो दिल नहीं रखे, यानी एक वक्त में एक शख्स मोमिन और मुनाफिक नहीं हो सकता, अल्लाह परस्त और दुनिया परस्त नहीं हो सकता, तकबर करने वाला और मुतवाजे नहीं हो सकता। एक दिल में एक वक्त में एक ही चीज होती है, या किसी की मोहब्बत या उसकी नफरत। وَمَا جَعَلَ أَزْوَاجَكُمُ اللَّائِي تُظَاهِرُونَ مِنْهُنَّ أُمَّهَاتِكُمْ, نہ اس نے تم لوگوں کی ان بیویوں کو جن سے تم ظہار کرتے ہو تمہاری ماں بنا دیا ہے۔ دور جاہلیت کی ایک رسم کی طرف اشارہ تھا جس میں اگر کوئی شخص اپنی بیوی سے یہ کہہ دیتا کہ تمہاری پیٹ میرے لیے میری ماں کی پیٹ کی طرح ہے تو اس طرح وہ بیوی اس کے لیے ہمیشہ کے لیے حرام ہو جاتی، یعنی یہ طلاق دینے کی ایک صورت تھی۔ تو فرمایا کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے، یہ خلاف حقیقت بات ہے، کیونکہ صرف الفاظ بول دینے سے کسی کی نیچر بدل نہیں جاتی، بیوی ماں نہیں بن جاتی۔ اور نہ اس نے تمہارے منہ بولے بیٹوں کو تمہارا حقیقی بیٹا بنایا۔ اسی طرح اگر انسان کسی کے بچے کو بیٹا کہہ دیتا ہے تو اس کا حقیقی بیٹا نہیں بن جاتا، حقیقت نہیں بدل جاتی۔ یہ تو وہ باتیں ہیں جو تم لوگ اپنے منہ سے نکال دیتے ہو، مگر اللہ وہ بات کہتا ہے جو حقیقت پر مبنی ہے اور وہی صحیح طریقے کی طرف رہنمائی کرتا ہے۔ ادعوہم لآبائہم, منہ بولے بیٹوں کو ان کے باپوں کی نسبت سے پکارو، یعنی جن کو آج تک تم بیٹا کہتے رہے ہو ان کو ان کے باپ کی نسبت سے ہی جانو، اسی سے پکارو، یہ اللہ کے نزدیک زیادہ منصفانہ بات ہے، اور حدیث میں بھی اس کی وضاحت کی گئی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص جانتے ہوئے اپنے باپ کے سوا کسی دوسرے کی طرف اپنے آپ کو منسوب کرے تو اس پر جنت حرام ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی نے اپنی نسبت اپنے باپ کے علاوہ کسی اور کی طرف کی، یا جس غلام نے اپنے آپ کو اپنے مالک کے غیر کی طرف منسوب کیا، اس پر اللہ کی لعنت، فرشتوں اور تمام لوگوں کی بھی لعنت۔ اللہ اس سے قیامت کے دن نہ اس کا فرض اور نہ اس کا کوئی نفل قبول کرے گا، کیونکہ ایک بہت بڑا ظلم ہے، ناحق بات ہے۔ اور اگر تمہیں معلوم نہ ہو کہ ان کے باپ کون ہیں تو وہ تمہارے دینی بھائی اور دوست ہیں، نادانستہ جو بات تم کہو اس کے لیے تم پر کوئی گرفت نہیں، یعنی ماضی میں بھول چوک سے جو کہہ چکے، ہو گیا ہو گیا، آئندہ نہیں، لیکن اس بات پر ضرور گرفت ہے جس کا تم دل سے ارادہ کرو۔ اللہ درگزر کرنے والا اور رحیم ہے۔ بلا شبہ نبی تو اہل ایمان کے لیے ان کی اپنی ذات پر مقدم ہے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مسلمانوں سے اور مسلمانوں کا آپ سے جو تعلق ہے وہ دوسرے سارے رشتوں اور تعلقات سے کہیں اونچا ہے، کہیں اوپر ہے۔ اور نبی کی بیویاں ان کی مائیں ہیں، یعنی امہات المؤمنین، وہ ماں کے درجے میں ہیں، مگر کتاب اللہ کی روح سے عام مؤمنین اور مہاجرین کی بنسبت رشتہ دار ایک دوسرے کے زیادہ حقدار ہیں۔ یعنی ایک ہے دینی رشتہ اور ایک ہے نسبی رشتہ، تو جو نسب کا رشتہ ہے وہ خاندانی زندگی میں زیادہ مقدم ہے دوسرے رشتوں پر۔ البتہ اپنے دوستوں کے ساتھ تم کوئی بھلائی کرنا چاہو تو کر سکتے ہو، یہ حکم کتاب الہی میں لکھا ہوا ہے۔ مثلا وراثت میں دوست شریک نہیں، لیکن ان کے حق میں وصیت کی جا سکتی ہے اگر ضرورت پڑے۔ اور اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یاد رکھیے اس عہد و پیمان کو جو ہم نے سب پیغمبروں سے لیا ہے،
तुमसे भी और नूह अलैहिस्सलाम और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम और ईसा इब्ने मरियम अलैहिस्सलाम से भी सबसे हम पुख्ता अहद ले चुके हैं, ताकि सच्चे लोगों से उनका रब उनकी सच्चाई के बारे में सवाल करे, और काफिरों के लिए तो उसने दर्दनाक अजाब मुहैया कर रखा है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उज़्कुरू निअमतल्लाहि अलैकुम, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, याद करो अल्लाह के उस एहसान को जो उसने अभी अभी तुम पर किया है। कौन सा एहसान? इशारा है जंग अहजाब की कामयाबी की तरफ। गज़वा अहजाब 5 हिजरी में हुआ था, तमाम अरब कबाइल और यहूद की तरफ से मुश्तरक हमला हुआ था मुसलमानों पर, मदीना पर, और 12,000 की तादाद में थे ये लोग। मुसलमान तादाद में भी कम थे, वसाइल भी कम थे, तो उनके मुकाबले की सकत नहीं रखते थे, कमजोर थे, लेकिन अल्लाह सुबहान तआला ने ऐसे वसाइल फराहम कर दिए कि पहले तो खंदक का आइडिया आ गया मुसलमानों को, यानी हजरत जो सलमान फारसी थे उनके मशवरे पर खंदक खोदी गई, मदीना को एक तरह से प्रोटेक्ट किया गया, लेकिन तकरीबन 1 माह तक फिर भी दुश्मन की फौजों ने मुहासरा जारी रखा। तो अल्लाह सुबहान तआला ने गैब से अपनी मदद भेजी, आंधी भेजी और फरिश्तों के जरिए मदद भेजी, और इस तरह दुश्मन नाकाम होकर वापस लौट गए और मुसलमानों को अमन नसीब हुआ। तो उस नेमत की तरफ इशारा है कि देखो किस तरह अल्लाह ने तुम्हें प्रोटेक्ट किया। فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا وَجُنُودًا لَمْ تَرَوْهَا, हमने उन पर एक सख्त आंधी भेजी और ऐसी फौजें रवाना की जो तुम्हें नजर ना आती थी, यानी फरिश्ते, और अल्लाह वो सब कुछ देख रहा था जो तुम लोग उस वक्त कर रहे थे जब वो ऊपर से और नीचे से तुम पर चढ़ आए थे, यानी हिजाज की तरफ से और नजद की तरफ से, यानी हर तरफ से दुश्मन तुम पर हमलावर हो गया था। जब खौफ के मारे आंखें पथरा गईं, कलेजे मुंह को आ गए और तुम लोग अल्लाह के बारे में तरह तरह के गुमान करने लगे, उस वक्त ईमान लाने वाले खूब आजमाए गए और बुरी तरह हिला मारे गए, क्योंकि अल्लाह सुबहान तआला चाहता था कि मोमिन मुनाफिकीन से अलग छट कर निखर कर आगे आ जाएं, क्योंकि उनसे और बड़े काम लिए जाने थे। याद करो वो वक्त जब मुनाफिकीन और वो सब लोग जिनके दिलों में रोग था साफ साफ कह रहे थे कि अल्लाह और उसके रसूल ने जो वादे हमसे किए थे वो फरेब के सिवा कुछ न थे, यानी जब उस वक्त हमला आवर मुख्तलिफ तरफ से आए तो ये लोग अल्लाह रसूल के बारे में गलत बातें करने लगे। जब उनमें से एक ग्रोह ने कहा, ऐ यसरब के लोगो, तुम्हारे लिए अब ठहरने का कोई मौका नहीं, पलट चलो, वापिस चलो, यानी अब खंदक के सामने कुफार का मुकाबला करने की जरूरत नहीं है, अब वापिस चलो शहर की तरफ। और इनडायरेक्टली क्या कह रहे थे कि इस दीन पर कायम रहने का कोई मौका नहीं, आबाओ अजदाद के दीन पर चलो। जब उनका एक फरीक ये कहकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रुख्सत तलब कर रहा था कि हमारे घर खतरे में हैं, हालांकि वो खतरे में न थे, दरअसल वो महाजर जंग से भागना चाहते थे क्योंकि मुहासरा काफी लंबा हो गया था और आजमाइश तवील हो गई थी। अगर शहर के एतराफ से दुश्मन घुस आए होते और उस वक्त उन्हें फितने की तरफ दावत दी जाती तो ये उसमें जा पड़ते, और मुश्किल ही से इन्हें शरीक फितना होने में कोई तामुल होता। इन लोगों ने इससे पहले अल्लाह से अहद किया था कि ये पीठ ना फेरेंगे, और अल्लाह से किए हुए अहद की बात पुरस्त तो होनी ही थी। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहिए अगर तुम मौत या कत्ल से भागो तो ये भागना तुम्हारे लिए कुछ भी नफा बख्श ना होगा, इसके बाद जिंदगी के मजे लूटने का थोड़ा ही मौका तुमको मिलेगा। इनसे कहिए कौन है जो तुम्हें अल्लाह से बचा सकता हो अगर वो तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहे, और कौन उसकी रहमत को रोक सकता है अगर वो तुम पर मेहरबानी करना चाहे। अल्लाह के मुकाबले में तो ये लोग कोई हामी और मददगार नहीं पा सकते। अल्लाह तुम में से उन लोगों को खूब जानता है जो जंग के काम में रुकावटें डालने वाले हैं, जो अपने भाइयों से कहते हैं आओ हमारी तरफ, जो लड़ाई में हिस्सा लेते भी हैं तो बस नाम गिनाने को, यानी हमेशा किसी भी ग्रोह के अंदर ऐसे लोग सख्त फितना बर्पा करते हैं और मुश्किलात खड़ी करते हैं कि जो खुद किसी काम के लिए कन्विंस ना हो, मोटिवेटेड ना हो और उनका मकसद वाजे ना हो, वो खुद भी काम नहीं करते और दूसरों के लिए भी रुकावट खड़ी करते हैं, उनको भी रोकते हैं, जो तुम्हारा साथ देने में सख्त बखील है, यानी उन्हें सिर्फ अपनी फिक्र है, ना इस्लाम की कोई परेशानी है कि वो उसको कितनी जरूरत है, ना मुसलमानों से कोई हमदर्दी है, बल्कि उन्हें सिर्फ इससे है कि हमारी जान कैसे बच सकती है।
खतरे का वक्त आ जाए तो इस तरह दीदे फिरा फिरा कर तुम्हारी तरफ देखते हैं जैसे किसी मरने वाले पर गशी तारी हो रही हो, मगर जब खतरा गुजर जाता है तो ये लोग फायदों के हरीस बनकर कैंची की तरह चलती जबाने लिए तुम्हारे इस्तकबाल को आ जाते हैं, बिल्कुल पंतरा बदल जाते हैं। यानी जब कामयाबी होती है मुसलमानों को तो माल गनीमत की तकसीम में हिस्सा लेने के लिए फौरन पहुंच जाते हैं, मगर जब खतरा गुजर जाता है तो फायदों के लिए आ जाते हैं। ये लोग हरगिज ईमान लाने वाले नहीं, इसीलिए अल्लाह ने इनके सारे अमाल जाया कर दिए कि जो उन्होंने वक्ती सती नमाजें और सदकात वगैरह किए थे वो सब जाया। और ऐसा करना अल्लाह के लिए बहुत आसान है। ये समझ रहे हैं कि हमला अगर ग्रोह अभी गए नहीं, क्योंकि वो इतना लंबा अरसा वहां रहे कि इनको अभी भी खौफ था कि फिर ना आ जाए, और अगर वो फिर हमला अवर हो जाए तो उनका जी चाहता है कि उस मौके पर ये कहीं सहरा में बद्दुओं के दरमियान जा बैठे और वहीं से तुम्हारे हालात पूछते रहे, यानी हम मुकाबला ना करें, बाहर ही कहीं चले जाएं। ताहम अगर ये तुम्हारे दरमियान रहे भी तो लड़ाई में कम ही हिस्सा लेंगे, क्योंकि आस्ता आस्ता इनकी मुनाफकत खुल के सामने आती जा रही। दर हकीकत तुम लोगों के लिए अल्लाह के रसूल में एक बेहतरीन नमूना है। लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर व ज़कर अल्लाह कसीरा। हर उस शख्स के लिए जो अल्लाह और यौम आखिर का उम्मीदवार हो और कसरत से अल्लाह को याद करे, यानी ऐसे मौकों पर जब किसी ग्रोह के अंदर मुनाफिक मौजूद हो और वो दूसरों को डीमोटिवेट कर रहे हो, तो उस वक्त ये नहीं देखना चाहिए कि वो क्या कर रहे हैं, अगर वो कुछ नहीं कर रहे तो हम भी ना करें, वो जा रहे हैं तो हम भी निकल जाएं। उस वक्त ये देखना चाहिए कि तुम्हारा लीडर तुम्हें किस तरह बुला रहा है, तुम किस मकसद के लिए यहां आए थे, क्यों इकट्ठे हुए थे, उस मकसद को अपने सामने रखो। यहां मुनाफिकीन का तर्ज अमल मत देखो, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तर्ज अमल देखो, वो तुम्हारे लिए बेहतरीन नमूना है और वो उन्हीं के लिए बेहतरीन नमूना है जिनका ईमान दुरुस्त हो और जो अल्लाह को कसरत से याद करें। गाफिल लोगों के लिए आपकी जिंदगी नमूना नहीं है, क्योंकि उनका तो कोई मेल जोड़ है ही नहीं। और इसमें न सिर्फ ये मैदान जंग में बल्कि जिंदगी के हर तरीके में हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को देखना चाहिए। आपके मामूलात क्या थे, आपकी रूटीन क्या थी, आपके लोगों के साथ ताल्लुकात कैसे थे, जैसा कि बहुत सी अहादीस से पता चलता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमीन पर बैठ जाया करते थे, जमीन पर बैठ कर ही खाते थे, बकरी का दूध धो लेते थे, जौ की रोटी की दावत देने वाले गुलाम की दावत कबूल कर लेते थे। अब्दुल्लाह बिन अबी औफा फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह का जिक्र ज्यादा किया करते, लायानी गुफ्तगू नहीं करते थे, नमाज लंबी पढ़ते, खुतबा मुख्तसर देते, नीज बेवाओं और मिस्कीनों के साथ जाते और उनका काम कर देते। और सच्चे मोमिनों का हाल उस वक्त यह था कि जब उन्होंने हमला आवर लश्करों को देखा तो पुकार उठे, ये वही चीज है जिसका अल्लाह और उसके रसूल ने हमसे वादा किया था, अल्लाह और उसके रसूल की बात बिल्कुल सच्ची थी। इस वाकये ने उनके ईमान और सुपुर्दगी को और ज्यादा बढ़ा दिया। ईमान लाने वालों में ऐसे लोग भी मौजूद हैं जिन्होंने अल्लाह से किए हुए अहद को सच्चा कर दिया, अपनी कमिटमेंट खूब निभाई। उनमें से कोई अपनी नजर पूरी कर चुका और कोई वक्त आने का मुंतजर है। उन्होंने अपने रवैये में कोई तब्दीली नहीं की। ये सब कुछ इसलिए हुआ ताकि अल्लाह सच्चों को उनकी सच्चाई की जजा दे और मुनाफिकों को चाहे तो सजा दे और चाहे तो उनकी तौबा कबूल कर ले। बेशक अल्लाह गफूर रहीम है। अल्लाह ने कुफार का मुंह फेर दिया, वो कोई फायदा हासिल किए बगैर अपने दिल की जलन लिए यूं ही पलट गए, यानी सारी फौजें वापस चली गईं जब सख्त आंधी आई और हर चीज उनकी उलट गई, और मोमिनीन की तरफ से अल्लाह ही लड़ने के लिए काफी हो गया। अल्लाह बड़ी कुव्वत वाला और जबरदस्त है। وَأَنزَلَ الَّذِينَ ظَاهَرُوهُم مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ مِن صَيَاصِيهِمْ وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ فَرِيقًا تَقْتُلُونَ وَتَأْسِرُونَ فَرِيقًا। फिर अहले किताब में से जिन लोगों ने उन हमलावरों का साथ दिया था, अल्लाह उनकी गड़ियों से उन्हें उतार लाया और उनके दिलों में उसने ऐसा रोब डाल दिया कि आज उनमें से एक ग्रोह को तुम कत्ल कर रहे हो और दूसरे ग्रोह को कैद कर रहे हो। उसने तुमको उनकी जमीन और उनके घरों और उनके अमवाल का वारिस बना दिया और वह इलाका तुम्हें दे दिया जिसे कभी तुमने पामाल ना किया था। अल्लाह हर चीज पर कादिर है। इशारा है बनु कुरैज़ा की तरफ कि जब उन्होंने
अपने मुआहदे की खिलाफ वर्जी की। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ ले गए तो आपने वहाँ के रहने वालों, जिनमें मुशरिकीन भी थे, यहूद भी थे और ख़ुद मुस्लिम्स भी, उन सब के माबैन एक वादा किया था कि अगर मदीना पर बाहर से कोई भी फरीक हमला आवर होगा तो मदीना के रहने वाले सब मिलकर उसके खिलाफ मुकाबला करेंगे। इस माहदे की पाबंदी यहूद पर लाजिम थी, लेकिन जब मुशरिकीन मक्का से आए या मुख्तलिफ कबाइल से, इस मौके पर तो हर तरफ से, हर इलाके से आ गए थे, तो बनू कुरैज़ा ने मुसलमानों का साथ देने की बजाय, जो माहदे के ऐन मुताबिक था, इन्होंने खिलाफ वर्जी करते हुए मुशरिकीन के साथ दिया और मुसलमानों से गद्दारी की। अब इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब गज़वे अहज़ाब में कामयाब हुए तो उसके बाद उन्होंने इनकी गढ़ियों का रुख किया, इनके किलों का रुख किया जिसमें ये अंदर छुप गए थे मुसलमानों से बचने के लिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 25 रोज तक इनका मुहासरा किए रखा। बिलाखिर इनके कहने पर साद बिन मुआज को हकम मुकर्रर किया गया ताकि वो इस मसले का कोई हल निकालें। साद बिन मुआज ने इन्हीं की किताब के मुताबिक इनके अंदर फैसला किया, तौरात के मुताबिक, और उसके मुताबिक क्या था कि जवानों को कत्ल कर दिया जाए, औरतें और लड़के गुलाम बना लिए जाएं, माल जायदाद जब्त कर ली जाए। तो उसकी तरफ यहाँ इशारा है कि तुम ऐ मुसलमानों, मुश्किल वक्त जरूर आया लेकिन अल्लाह ने तुम्हारे उन दुश्मनों को भी भगा दिया और उसके साथ जो अंदर के दुश्मन थे उन पर भी तुम्हें कामयाबी अता की और उनके माल और उनके इलाकों के तुम वारिस बन गए। फिर इसके बाद फरमाया, या अय्युहन नबी कुल लिअज़्वाजिक इन कुंतुन तुरिदन अल्हयात अद्दुनिया वज़ीनतहा फतअलैन उमत्तअकुन वअसर्रहकुन सराहन जमीला। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों से कहिए अगर तुम दुनिया और उसकी जीनत चाहती हो तो मैं तुम्हें कुछ दे दिलाकर भले तरीके से रुख्सत कर देता हूँ। असल में जब से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ लाए थे तो मुसलसल एक के बाद एक जंग पेश आ जाती थी। अगर उसमें से कुछ माल गनीमत आता भी था तो वो अगली जंग की तैयारी में सर्फ हो जाता और आपके अहलो अयाल के लिए नान नफका तक प्रोवाइड करना बहुत मुश्किल हो गया था। तो एक मौके पर हजरत जाबिर कहते हैं कि हजरत अबू बकर और हजरत उमर आपकी खिदमत में हाजिर हुए तो देखा कि आपकी अजवाज आपके इर्द गिर्द बैठी और आप बिल्कुल खामोश हैं। आपने हजरत उमर को खिताब करके कहा कि ये मेरे गिर्द बैठी हैं, जैसे तुम देख रहे हो, ये मुझसे खर्च का मुतालबा कर रही। नान नफके का मुतालबा एक बुनियादी जरूरत थी, तो उस पर चूंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन हालात की वजह से अफोर्ड नहीं कर सकते थे तो उनसे ये तवक्को थी कि वो उस पर सब्र करें, यानी उनका मुतालबा भी कोई नारवा नहीं था लेकिन उनका जो बुलंद मरतबा और मकाम था उसके एतबार से ये बात कुछ मुनासिब न थी। तो उस पर उन दोनों ने अपनी अपनी बेटियों को डांटा कि तुम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तंग करती हो। और फिर अल्लाह सुबहान तआला ने आयत भी नाजिल की कि अज़वाज मुतहरा से कह दीजिए कि अगर तुम्हें दुनिया और उसकी जीनत चाहिए। अब आप देखिए कि उन्होंने सिर्फ बुनियादी जरूरत की चीज मांगी थी लेकिन कहते हैं कि जो मुकर्रबीन होते हैं, जिनके दर्जे बुलंद होते हैं, उनकी नेकियां भी खताएं बाजों का शुमार हो जाती हैं। जो आम लोगों की नेकियां होती हैं वो मुकर्रबीन की खताएं शुमार हो जाती हैं। तो उसकी तरफ कहा जा रहा है इशारा करके कि अगर तुम्हें दुनिया चाहिए तो फिर ठीक है, तुम्हें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में होते हुए जो इज्जत और मकाम हासिल है वो नहीं मिलेगा, और अगर तुम अल्लाह और उसके रसूल और दार आखरत की तालिब हो तो जान लो कि तुम में से जो नेकोकार हैं अल्लाह ने उनके लिए बड़ा अजर मुहैया कर रखा है। फिर फरमाया, या निसा अन्नबी, ऐ नबी की बीवियो, मैं यति मिनकुन बिफाहिशत मुबयिनत, जो तुम में से किसी शरीफ फहश हरकत का इर्तिकाब करेगी, उससे तवक्को से बिल्कुल नहीं की जा सकती, ये शिद्दत इजहार के लिए है, युदाफ लहल अजाब दुअफैन, उसे दोहरा अजाब दिया जाएगा, वकान ज़ालिका अलल्लाह यसीरा, और ये काम अल्लाह के लिए बहुत आसान है, यानी अल्लाह ताला के लिए कुछ भी मुश्किल नहीं, लेकिन चूंकि उनका मकाम बड़ा है इसलिए उनसे अगर कोई गलती सरजद हुई तो उसकी सजा भी बड़ी है। तो अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें कुरान मजीद को बेहतरीन तौर पर समझने वाला बनाए और अमल करने वाला बनाए। यहाँ पर आज हमारा ये पारा मुकम्मल होता है। अगर आप में से किसी के जहन में मजीद कुछ ख्यालात हैं, कोई अपने रिफ्लेक्शन जाहिर करना चाहते हैं इस पारे से जो सीखा आपने, अगर उसको आप दूसरों के साथ शेयर करना चाहते हैं तो मोस्ट वेलकम। अब आपकी बारी।
इसमें सूरह रहमान से ये सीखा कि हमें अपने बच्चों को ज़रूर ये पढ़ानी चाहिए, और उसकी जो नसीहत है वो हमारे बच्चों के लिए बहुत आगे आइंदा के लिए बहुत अच्छी रहेगी, कि हमें उनको पता चलना चाहिए कि हमें किस तरह बात करनी चाहिए, किस तरह चलना चाहिए, और ये हम जब बच्चों को अभी बताएंगे तो ये आगे फिर हम उनको पता होगा सारी ज़िंदगी के लिए उनकी शख्सियत का हिस्सा बन जाएगी, तो ये हमें ज़रूर पढ़ानी चाहिए। जी, इसमें पारे के शुरू में भी अल्लाह के जिक्र की बात की गई, वला ज़िक्रुल्लाह अकबर, और अल्लाह का जिक्र जो है वो हमने से नेगेटिविटी निकालता है और हमें एक पॉजिटिव पर्सनालिटी बनाता है। जबकि हम औरतों के पास बहुत ऐसा टाइम होता है कि हम खामोशी से कुछ काम कर रही होती है और कुछ पिछले वाकयात को बिल्कुल वो फिल्म चला रही होती है अंदर, तो उसमें सबसे अच्छा ये कि अगर अल्लाह का जिक्र किया जाए जो कि एक बहुत बड़ी चीज़ है, तो हम पॉजिटिव पर्सनालिटी जो कि अल्लाह ताला हमें बनाना चाहते हैं दुनिया में भी बनाएंगे और आखिरत के लिए भी फ़ायदा होगा, और आखिर में भी देखें जब हम कुरान से जुड़ते हैं तो वाकई हमारी पर्सनालिटी जो होती है वो पॉजिटिव बनती है, क्योंकि जब कुरान पढ़े तो ऐसा नहीं हो सकता कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शब और रोज़ ना पता चले, वो भी पता चलते हैं हमें, और उससे हमें बहुत सारे असकार पता चलते हैं जो कि कुरानी भी हैं और मसनून भी हैं, जिससे कि हमारी ज़िंदगी में बहुत बेहतरी आ सकती है और एक हम अच्छे मुसलमान के तौर पर उभर सकते हैं। अल्लाह की जो याद होती है वो दिल को आबाद करती है और बहुत सुकून मिलता है। अगर जैसे हम नमाज की पाबंदी और जिक्र अस्कार करें ना, उससे वाकई बहुत दिल को सुकून मिलता है, हमें कोई टेंशन वगैरह नहीं है, तो कुरान से ताल्लुक हमारा रहना ही चाहिए इस मामले में ना। जितना हम कुरान से जुड़ेंगे उतना हम सुकून से रहेंगे। और रिश्तेदारों को देने के मामले में अक्सर हम लोग करते हैं, हम बाहर तो देख लेते हैं, रिश्तेदारों के अंदर हम नहीं देखते देने के लिए, और ये हमें बताना चाहिए कि दोहरा सवाब रिश्तेदारों को देना ना। मैंने जो इसे सीखा है ज़ाती ज़िंदगी से, एक तो ये जिक्र है कि जो अल्लाह की याद हमेशा आपके जो है ज़बान पर रहनी चाहिए, आपकी ज़बान जो है अल्लाह के जिक्र से तर रहनी चाहिए, और दूसरी चीज़ ये जो इज्तमाही तौर पर जो मैंने एक चीज़ ये सीखी कि दूसरों को जो है वो अमर बिलमारूफ व नहीं अनिल मुनकर भी करना बहुत ज़रूरी है। अगर आपको दीन की खिदमत करनी है, सबको साथ लेके चलना है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि आप दूसरों को भी जो है वो सब्र की और हक़ की तलकीन करते रहें। दूसरी चीज़ ये कि जिस सीक्वेंस में सूरह चल रही थी तो वो ऐसे ऐसे दिल को मजबूत कर रही थी, पहले भी ये सब चीज़ें पढ़ी हैं लेकिन फिर पढ़कर जो होता है वो सब चीज़ें ताज़ा हो जाती हैं। और आखिर में जो बहुत अच्छी बात वो ये थी कि मुकर्रबीन की, कि हम जब तौफीक मिलती है, हिदायत मिलती है, फिर ऐसा होता है कि हमारा ईमान थोड़ा सा कम भी होता है फिर बढ़ता रहता है, तो अल्लाह ताला जो है वो मोमिनीन के लिए मुकर्रबीन के लिए चाहता है कि वो आगे से आगे बढ़े, तो ज़रा सी भी कोताही जो है वो उन लोगों के लिए ठीक नहीं होती, तो बस तौफीक है इंशाल्लाह ताला जो है हम आगे बढ़े। और डॉक्टर साहबा, आज मैं यहाँ पर एक बात ज़रूर कहना चाहूँगी कि मैंने जब भी समझ कर कुरान पढ़ा या मैंने जब भी इसकी तफसीर सुनी अपने ध्यान से, तो मुझे इसकी आयात हमेशा एक नए एंगल से समझ आती हैं, तो मेरे जहन में अक्सर कुछ सवालात होते हैं तो अल्लाह ताला मेरी रहनुमाई फरमाते हैं इस कुरान के ज़रिए। तो इसके पारे के शुरू में गो के वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अहकाम हैं कि कुरान की तलावत कीजिए और नमाज बुराई से रोकती है, तो मैं अक्सर ये सोचती थी कि नमाज बुराई से रोकती है तो ऐसा क्यों है कि नमाज के साथ साथ हम लोग अपनी बुराइयां नहीं छोड़ते हैं, और अपने लिए भी दूसरों के लिए भी सोचती थी कि जब कुरान में आया, मैं जगह जगह ये आयत पढ़ती थी कि नमाज बुराइयों से रोकती है, तो ऐसा क्यों नहीं होता प्रैक्टिकल लाइफ में, ऐसा क्यों नहीं होता कि नमाज साथ साथ चल रही है और बुराइयाँ भी इंसान की नहीं ख़त्म होती हैं। तो आज मुझे इस आयत से ये मतलब समझ में आया कि अगर मैं कुरान की तलावत सुनती हूँ, सुनाती हूँ पढ़कर, और नमाज के बाद भी मेरी ज़बान अल्लाह के जिक्र से तर रहती है, बजाय इसके कि मैं दुनिया की लगवियात में से उठ के जैसे टीवी बंद करके नमाज पढ़ने गई हूँ, या मैं इस तरह की और कोई बुरी चीज़ों में इन्वॉल्व हूँ और उनके दरमियान में मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, तो वो रूह और वो अल्लाह ताला से ताल्लुक़ हो ही नहीं सकता, और जो नमाज मुझे बुराइयों से रोकेगी वो इस तरह की नहीं हो सकती। अल्लाह ताला कुरान में बार बार इरशाद फरमाते हैं कि एक लोगों नमाज कायम करो, और आज हमारा ये हाल होता है कि ज़रा सी खुशी या गम आ जाते हैं तो हम अपनी नमाज को ही भूल जाते हैं, तो हमें अपनी नमाजों का जायज़ा लेना चाहिए कि आखिर अल्लाह ताला ने फरमाया कि नमाज कायम करो और हम नमाजों को ही भूल जाते हैं, तो हमें नमाज का ध्यान रखना चाहिए। जज़ाकल्लाह खैरा। वक्त के साथ साथ तब्दीलियाँ आती रहती हैं, तो इंसान को जब अल्लाह ताला कोई नेमत दे तो उन पर ना शुक्री ना करे और
اور اگر تم نعمت چھین بھی لے تو اس پہ بگڑے نہ بلکہ یہ اللہ تعالیٰ کی آزمائش ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قرآن سننے کے بعد اور اس کی تفسیر اور تفہیم سب مجھے آپ سے سننے کے بعد یہ تبدیلی میں نے اپنے اندر محسوس کی کہ مجھے خیالات بھی اسی حوالے سے آنے لگے، بجائے دنیاوی مایوسیاں اور ساری چیزیں بالکل دور سی محسوس ہونے لگی اور قرآن سے اتنی اپنائیت محسوس ہونے لگی۔ اللہ آپ کو اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ آج ان آیت میں جو میں نے خاص طور پہ چیز سیکھی اور الحمدللہ قرآن سے جڑنے کے بعد چیز صبر اور شکر، یہ دو چیزیں ایسی ہیں کہ انسان اگر انسان کے اندر آ جاتی ہیں تو اللہ سے جڑنے کا بہت طاقت ملتی ہے، تو صبر اور شکر انسان کے اندر۔ وَمَن يَقْنُتْ مِنْكُنَّ لِلَّهِ وَرَسُولِهِ وَتَعْمَلْ صَالِحًا نُؤْتِهَا أَجْرَهَا مَرَّتَيْنِ وأعتدنا لها رزقا كريما۔ اور تم میں سے جو اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرے گی اور نیک عمل کرے گی اس کو ہم دوہرا اجر دیں گے، اور ہم نے اس کے لیے رزق کریم مہیا کر رکھا ہے۔ ازواج مطہرات کے متعلق بات ہو رہی تھی پچھلے پارے کے اختتام پر، یہاں دوبارہ انہی سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا خطاب ہے کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج یا آپ کی بیویوں، تم میں سے جو اچھے کام کرے گی، نیک کام کرے گی، اللہ رسول کی فرما برداری کے کام کرے گی، ہم اس کو اجر بھی دگنا دیں گے۔ کیونکہ ازواج مطہرات ایک قائدانہ مقام پر تھی، وہ امت کی بیٹیوں کے لیے، امت کی خواتین کے لیے ایک رہنما کی حیثیت رکھتی ہیں۔ تو جو شخص جتنے بڑے درجے پر ہوتا ہے اس کی قربانیاں بھی اتنی ہی زیادہ ہوتی ہیں، اور پھر اس کا اجر بھی اتنا ہی زیادہ ہوتا ہے، کیونکہ وہ دوسروں کے لیے ایک نمونہ ہوتا ہے۔ اس کا عمل صرف اس کا اپنا ذاتی عمل نہیں رہ جاتا، بلکہ دوسرے لوگ اس کو دیکھ کر راہ پکڑتے ہیں۔ تو اگر وہ اچھا کام کر رہا ہے اور دوسرے لوگ اس کو دیکھ کر انسپائر ہوتے ہیں اور اچھے کام کرتے ہیں، تو جتنے بھی فالوورز ہوں گے ان کی جو نیکیاں ہیں ان کے اجر کا بھی ایک حصہ لیڈر کو ملے گا۔ تو اس لیے یہاں ازواج مطہرات کو دوہرے اجر کی بشارت دی جا رہی ہے۔ پھر فرمایا یا نساء النبی لستن کاحد من النساء، نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، اگر تم اللہ سے ڈرنے والی ہو تو دبی زبان سے بات نہ کیا کرو کہ دل کی خرابی کا مبتلا کوئی شخص لالچ میں پڑ جائے، بلکہ صاف سیدھی بات کیا کرو۔ یعنی مردوں کے ساتھ بات چیت کی ضرورت تو پڑتی تھی ازواج مطہرات کو، اور بہت سے لوگ آپ سے دینی مسائل بھی سیکھتے تھے، خاص طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد۔ تو اس لیے ان کو مزید محتاط رہنے کی تلقین کی گئی کہ چونکہ تمہارا رتبہ اور مقام اور مرتبہ بہت بلند ہے، اس لیے تمہارے اندر احتیاط کا درجہ بھی اور زیادہ ہونا چاہیے۔ جب کبھی کسی مرد سے بات کرنے کی ضرورت پیش آئے تو بے تکلفی سے بات نہ کرو، بلکہ درست طریقے پر، معروف طریقے پر بات کرو، تاکہ کوئی ایسا شخص جس کے دل میں نفاق ہو وہ کوئی ناجائز فائدہ نہ اٹھائے یا اس کے دل میں تمہارے بارے میں کوئی برا خیال نہ جائے۔ وَقَرْنَ فِي بُيُوتِكُنَّ وَلَا تَبَرَّجْنَ تَبَرُّجَ الْجَاهِلِيَّةِ الْأُولَى، اور اپنے گھروں میں ٹک کر رہو اور سابق دور جاہلیت کسی سج دھج نہ دکھاتی پھرو۔ یعنی دور جاہلیت میں جس طرح خواتین اپنے حسن کو نمایاں کرتی تھیں، اے ازواج مطہرات تم ان کی پیروی نہیں کرو گی، اپنے حسن کو دوسروں کو نہیں دکھاؤ گی، اسی طرح اپنے لباس اور زیور کی جو زینت ہے اس کو بھی کسی کے سامنے نمایاں نہیں کرو گی، اور دیگر بھی کسی طریقے سے دوسری خواتین کے لیے بھی، چونکہ ازواج مطہرات رہنما ہیں، اس لیے کوئی ایسا کام نہیں کریں گی کہ جس سے امت کی باقی بیٹیاں بھی اس راہ پر چلیں جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو پسند نہ ہو۔ اس لیے خاص طور پر بہت واضح الفاظ میں ان کو ہدایات دے دی گئیں کہ دور جاہلیت کے طریقے ختم، اب یہ اسلام کی روشنی کا زمانہ ہے، تو آپ کا طرز عمل بھی اس کے مطابق ہوگا۔ اور اس سے پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ سورۃ نور میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے مسلمان خواتین کو اپنی زیب و زینت کے اظہار سے منع کیا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین آدمیوں کی ہلاکت کے متعلق کچھ نہ پوچھو، ایک وہ عورت جس کا شوہر موجود نہ ہو اور وہ اس کی تمام دنیاوی ضروریات میں اس کی کفایت کرتا ہو، یعنی اس کی ساری ضروریات پوری کرتا ہو، اور وہ اس کے پیچھے دور جاہلیت کی طرح اپنی زیب و زینت ظاہر کرتی پھرے۔ پھر فرمایا اور نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو۔
और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करो। अल्लाह ताला ये सारे अहकामात क्यों दे रहा है? अल्लाह तो ये चाहता है कि तुम अहले बैत नबी से गंदगी को दूर कर दे और तुम्हें पूरी तरह पाक कर दे। यानी ये सारे अहकामात इसलिए हैं ताकि जाहिर में, बातिन में, रूहानी तौर पर, अखलाकी तौर पर अजवाज मुतहरात एक बुलंद मकाम पर हों और उनके दर्जात बहुत अजीम हों और उनसे हर तरह की नजासत दूर हो जाए। और करो क्या, याद रखो, वज़कुरना मा युतला फी बुयूतिकुन्ना मिन आयातिल्लाही वल हिक्मा, याद रखो अल्लाह की आयात और हिकमत की उन बातों को जो तुम्हारे घरों में पढ़ी जाती हैं, सुनाई जाती हैं। अल्लाह की आयात से मुराद तो कुरान मजीद है और हिकमत से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातें हैं जो आप कुरान की वजाहत में या वैसे आम तौर पर मुख्तलिफ उमूर के बारे में रहनुमाई करते हुए फरमाया करते थे। यानी जो बातें आपके घर में हो रही हैं, जो दीन सीखा सिखाया जा रहा है, तुम भी उसका एक हिस्सा बनो और तुम उन बातों को खुद भी याद रखो, खुद भी उनका जिक्र करो और आगे भी उनका चर्चा करो। क्योंकि बहुत सी अजवाज मुतहरात के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में होने का मकसद भी यही था कि वो बराहे रास्त आपसे रहनुमाई हासिल करें और फिर उम्मत के लिए रहनुमाई का काम दें। बेशक अल्लाह लतीफ और बाखबर है। इसके बाद आम मोमिन मर्दों और औरतों की कुछ सिफात का जिक्र है। इन्नल मुस्लिमीन वल मुस्लिमात वल मुमिनीन वल मुमिनात वल कानितीन वल कानितात वस सादिकीन वस सादिकात वस साबिरीन वस साबिरात वल खाशईन वल खाशियात वल मुतसद्दिकीन वल मुतसद्दिकात वस साइमीन वस साइमात वल हाफिजीन फुरूजहुम वल हाफिजात वल ज़ाकिरीन अल्लाह कसीरन वल ज़ाकिरात अअद्दा अल्लाहु लहुम मग़फ़िरतन व अजरन अज़ीमा। यहाँ 10 अल्फाज में इस्लाम की सारी बुनियादी तालीम दे दी गई। अकीदे और किरदार के एतबार से जो भी एक बंदा मोमिन और मोमिना से जो कुछ भी मतलूब है उस सब का यहाँ एक जगह जिक्र कर दिया गया। और यहाँ सिर्फ मर्दों के लिए नहीं बल्कि औरतों का भी साथ साथ जिक्र करके इन सिफात को नुमाया किया गया कि हर मुसलमान औरत के अंदर ये अखलाक, ये सिफात मौजूद होनी चाहिए। क्या है वो? यकीनन जो मर्द और जो औरतें मुस्लिम हैं, मोमिन हैं, इताअत गुजार हैं, सच्चे हैं, रास्तबाज हैं, साबिर हैं, अल्लाह के आगे झुकने वाले हैं, सदका करने वाले हैं, रोज़ा रखने वाले हैं, अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करने वाले हैं और अल्लाह को कसरत से याद करने वाले हैं, अल्लाह ने इनके लिए मग़फ़िरत और अजीम शान अजर तैयार कर रखा है। लिहाजा हम सब के लिए ज़रूरी है कि इसमें से एक एक सिफत को अच्छी तरह समझें और उसे अपनी ज़िंदगी में ले आए, इससे महरूम होकर दुनिया से ना जाएं। जब हम अल्लाह से मुलाकात करें तो हमारी शख्सियत इन सिफात के साथ सजी हुई हो, हमारी खूबसूरती सिर्फ जेवर और कपड़े की ना हो बल्कि इन खूबसूरत अखलाकी सिफात के साथ हो। तो इसमें एक तरफ इस्लाम का जिक्र है, ईमान का जिक्र है, तो दूसरी तरफ इताअत और मुस्तकिल फर्माबरदारी की बात है, फिर सच्चाई और सब्र, और फिर खुशू हम्बलनेस, और अल्लाह के आगे झुकना, फिर सदका करना, रोज़ा रखना, अपनी इज्जत और इस्मत की हिफाजत करना, और इन सब चीज़ों के टॉप पर कसरत से अल्लाह का जिक्र करना, जिसके अंदर ये खूबी आ गई और ये अखलाक पैदा हो गया, वो अजर अजीम का मुस्तहिक हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम लोग जन्नत के बाग़ों के पास से गुजरो तो कुछ खा पी लिया करो। किसी ने पूछा, जन्नत के बाग़ों से क्या मुराद है? आपने फरमाया, मजालिस ज़िक्र। फिर फरमाया, किसी मोमिन मर्द और किसी मोमिन औरत को यह हक नहीं कि जब अल्लाह और उसका रसूल किसी मामले में कोई फ़ैसला कर दे तो फिर उसे अपने उस मामले में ख़ुद फ़ैसला करने का इख्तियार रहे, क्योंकि वो फ़ाइनल अथॉरिटी हैं। और जो कोई अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी करे तो वह सरीह गुमराही में पड़ गया। यानी अल्लाह रसूल की बात ना मानना हिदायत से भटकना है, दूर होना है। अब यहाँ एक ख़ास वाक़े की तरफ इशारा होगा आइंदा। हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का निकाह हज़रत ज़ैद, जो कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुँह बोले बेटे थे, उनके साथ 4 हिजरी में हुआ। लेकिन बाहम आदत तो दोनों अपनी जगह बहुत नेक और बहुत अच्छे इंसान थे,
लेकिन चूंकि आदतों और मिजाज में फ़र्क था इसलिए बाहम निबाह ना हो सका। तो अल्लाह सुबहानु ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया कि जब जैद उनको तलाक दे दें तो उसके बाद आप उनसे निकाह कर लें, क्योंकि आपके इस निकाह के ज़रिए अरब माशरे की एक बहुत ही सख्त किस्म की रस्म जो थी उसको तोड़ना मकसूद था। और वो क्या थी कि उनके हाँ मुँह बोला बेटा वरासत में भी उसी तरह शरीक होता था जैसे हकीकी बेटा, और इसी तरह उसके सारे बाकी हुकूक भी वही थे जो एक नसबी बेटे के होते हैं। तो चूंकि इसमें एक बहुत बड़ी हक तलफी थी खून के रिश्तेदारों की कि अगर ऐसा बेटा वारिस बन जाए तो बाकी जो हकीकी रिश्तेदार हैं वो महरूम हो जाते हैं या उनका हक मारा जाता है, तो इस बिना पर अल्लाह सुबहानु ताला ने और भी बहुत सी हिकमतें इस रस्म को ख़त्म किया। और हकीकी बात यह है कि किसी को मुँह बोला बेटा कहना कोई सच्ची बात नहीं, हकीकी बात नहीं। अल्लाह सुबहानु ताला सच को पसंद करता है, और रिश्तेदारियों के मामले में भी और हर किस्म की मालूमात के मामले में इंसान को सच पर ही बेस करना चाहिए अपनी ज़िंदगी को। तो इस रस्म को ख़त्म करने के लिए खुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस ये काम करवाया गया। तो इसके बारे में हम देखते हैं कि क्या हुक्म आता है। याद कीजिए वो मौका जब आप उस शख्स से कह रहे थे जिस पर अल्लाह ने और तुमने एहसान किया था, यानी हजरत जैद, कि अपनी बीवी को ना छोड़ो और अल्लाह से डरो। उस वक्त तुम अपने दिल में वो बात छुपाए हुए थे जिसे अल्लाह खोलना चाहता था। वो क्या कि तुम लोगों से डर रहे थे कि लोग क्या कहेंगे कि अगर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उस खातून से जो उनकी एक तरह से मुंह बोली बहू बनती थी उनसे निकाह करना पड़ा। हालांकि अल्लाह इसका ज्यादा हकदार है कि तुम उससे डरो। फिर जब जैद उससे अपनी हाजत पूरी कर चुका यानी तलाक दे चुका, तो हमने उस मुतल्लका खातून का तुमसे निकाह कर दिया, और ये निकाह आसमानों पर हुआ था, अल्लाह सुबहानु ताला ने खुद किया था, और ये वाहिद निकाह है जो अल्लाह ताला ने किया। इसलिए इस मामले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किसी किस्म की कोई ऐसी बात कहना कि नऊज़ुबिल्लाह आपके दिल में कोई ऐसी ख्वाहिश थी उनसे निकाह करने की या आप खुद ये चाहते थे, ये दुरुस्त ना होगा, ताकि मोमिनों पर अपने मुंह बोले बेटों की बीवियों के मामले में कोई तंगी ना रहे जबकि वो उनसे अपनी हाजत पूरी कर चुके हों। और अल्लाह का हुक्म तो अमल में आना ही चाहिए था। नबी पर किसी ऐसे काम में कोई रुकावट नहीं है जो अल्लाह ने उसके लिए मुकर्रर कर दिया। यही अल्लाह की सुन्नत उन सब अंबिया के मामले में रही है जो पहले गुजर चुके हैं। और अल्लाह का हुक्म एक कतई शुदा फैसला होता है। पीछे भी कहा गया ना किसी मोमिन मोमिना के लिए जायज़ नहीं कि अल्लाह रसूल जो फैसला कर दें फिर उसको वो ना माने। तो इसी तरह नबी के लिए भी अल्लाह सुबहानु ताला जो फैसला कर दें, और फिर नबी अगर लोगों के लिए कोई फैसला कर दें तो फिर उसके बाद उनकी अपनी मर्जी नहीं रहती। ये अल्लाह की सुन्नत है उन लोगों के लिए जो अल्लाह के पैगाम पहुँचाते हैं और उसी से डरते हैं, और एक खुदा के सिवा किसी से नहीं डरते, और मुहासबे के लिए तो बस अल्लाह ही काफ़ी है। यानी लोगों से डरने की या किसी और के बास पुरुष की फिक्र न की जाए, क्योंकि अल्लाह ताला काफ़ी है कि इंसान उसके सामने सच्चा हो। मा कान मुहम्मदुन अबा अहद मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाह व खातमन नबियीन व कान अल्लाह बिकुल शैइन अलीमा। लोगो, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हारे मर्दों में से किसी के बाप नहीं हैं मगर वो अल्लाह के रसूल और खातमुन नबियीन हैं, यानी आखिरी नबी हैं, और आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा जैसा कि हदीस में आता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बनी इसराइल की सियासत उनके अंबिया करते थे, जब कोई नबी वफात पा जाता तो उसकी जगह दूसरा नबी आ जाता, और यकीनन मेरे बाद कोई नबी नहीं है और अनकरीब मेरे बाद खुलाफा होंगे और बहुत होंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक मेरी उम्मत में 30 कज़्ज़ाब होंगे जिनमें से हर एक ये दावा करेगा कि वो नबी है, और मैं खातमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं है। और अल्लाह हर चीज का इल्म रखने वाला है। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, अल्लाह को कसरत से याद करो, बहुत ज्यादा अल्लाह का जिक्र करो। या अय्युहल्लज़ीना आमनु ज़्कुरुल्लाह ज़िक्रन कसीरा वसब्बिहूहु बुकरतन व असीला, और सुबह शाम उसकी तस्बीह करते रहो। यानी जब तुम्हारे दुश्मन तुम पर इल्जामात की बौछार कर दें
और तुम्हें तरह तरह से सताएं और तुम पर इल्ज़ाम तराशी करें और तुम्हारे पैगंबर को बुरा भला कहें या तुम्हें किसी तरह के ताने दें, तो उसका मुकाबला किससे करो? अल्लाह के ज़िक्र से। अल्लाह को याद करो, अल्लाह से मदद मांगो, अपने आप को रूहानी तौर पर, ईमानी तौर पर मजबूत करो ताकि तुम्हारे अंदर बेहतरीन अखलाक पैदा हो, बजाय इसके कि इंसान ऐसे मौाक़े पर ऐसे काम शुरू कर दे कि जो दीन इस्लाम की तालीमात के ख़िलाफ़ जाते हों। इंसान को अल्लाह के ज़िक्र और अल्लाह से दुआ करके मदद मांगनी चाहिए। फिर फरमाया हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम व मलाइकतुहु, वही है जो तुम पर रहमत फरमाता है, यानी जब तुम अल्लाह का जिक्र करते हो तो अल्लाह ताला तुम्हें इत्मीनान बख्शता है, तुम्हारे ऊपर रहमत नाजिल फरमाता है और उसके मलाइका तुम्हारे लिए दुआए रहमत करते हैं, यानी जिक्र करने वाले अल्लाह के महबूब होते हैं और जो अल्लाह के महबूब होते हैं फरिश्ते उनके लिए दुआएं करते हैं, इस्तिग़फ़ार करते हैं ताकि वो तुम्हें तारीकियों से रोशनी में निकाल लाए, यानी वो गम और घुटन और परेशानी दूर हो जाए। वो मोमिनों पर बहुत मेहरबान है, जिस रोज़ वो उससे मिलेंगे यानी अल्लाह से मुलाकात करेंगे उनका इस्तकबाल सलाम से होगा और उनके लिए अल्लाह ने बड़ा बाइज्जत अजर फराहम कर रखा है। किस कदर खुशखबरी है, किस कदर बेहतरीन अंजाम है कि जो शख्स अल्लाह को याद करे और मुश्किलात के वक्त और इल्ज़ामात के वक्त और गम के वक्त अपने हवास ना खोए, कोई ऐसा काम ना करे कि जिससे दीन को मज़ीद नुकसान पहुँचे या अल्लाह ताला की नाराज़गी का सबब हो, तो सब्र के साथ जो शख्स ज़िंदगी बसर करके जाएगा अल्लाह सुबहान व ताला उसे अजीम शान दरजात से नवाजेगा। या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाक शाहिदन व मुबशिरन व नबीरा व दाईयन इलल्लाहि बिइज़्निही व सिराजन मुनीरा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको भेजा गवाह बनाकर, खुशखबरी देने वाला और डराने वाला बनाकर, और अल्लाह की इजाज़त से उसकी तरफ दावत देने वाला बनाकर और रोशन चराग बनाकर। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम मुतय्यन किया जा रहा है कि आप लोगों के सामने हक की गवाही देने के लिए आए थे, अच्छे काम करने वालों को खुशखबरी देने वाले और बुरे काम करने वालों को खबरदार करने वाले और अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाने वाले अल्लाह के इज़्ज़त से, यानी अल्लाह सुबहान व तआला ने आप पर अल्लाह का पैगाम पहुंचाने की और लोगों को अल्लाह की तरफ बुलाने की एक जिम्मेदारी डाली हुई थी और आपके ऊपर ये काम फ़र्ज के दर्जे में था। वह सिराजम मुनीरा और रोशन चराग, यानी आपकी ज़िंदगी, आपका उसवा हसना, आपका अखलाक, आपके मामलात और मामूलात, ये सारे के सारे इतने खूबसूरत हैं और सब के लिए इतने रहनुमाई का ज़रिया है कि जैसे एक सूरज चमकता है तो सब के लिए रोशनी हो जाती है और हर अच्छे बुरे का फ़र्क पता चलने लगता है। तो हमारे लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक क्राइटेरियन है, एक मीज़ान है कि जिनको देखकर हम अंदाज़ा कर सकते हैं कि हम खुद किस रास्ते पर जा रहे हैं, ठीक कर रहे हैं या नहीं। तो हमें सारे मामलात में अपने सोने, जागने, उठने, बैठने, दोस्ती दुश्मनी, हर मामले में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके को इख्तियार करना है और आपका इत्तिबा करना है, क्योंकि आपके इत्तिबा में से ही अल्लाह की मोहब्बत नसीब होगी। वबशिरिल मुमिनीना बिअन्न लहुम मिनल्लाहि फ़ज़लन कबीरा, खुशखबरी दे दो उन लोगों को जो ईमान लाए हैं कि उनके लिए अल्लाह की तरफ से बड़ा फजल है। फ़ज़लन कबीरा, यानी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रहनुमा बनकर, मुअल्लिम बनकर, शाहिद, मुबशर, नज़ीर, बशीर और दायन इलल्लाह और सिराज मुनीर बन के आना हम सब के लिए अल्लाह ताला का एक बहुत बड़ा फजल और हम पर एहसान है। इसलिए अब हमें क्या नहीं करना, वला तुतिअल काफिरीन वल मुनाफिकीन वदअ अज़ाहुम वतवक्कल अलल्लाह वकफा बिल्लाहि वकीला, और हरगिज़ ना दबो कुफ्फार और मुनाफिकीन से, कोई परवाह ना करो उनकी अज़ियत रसानी की और भरोसा कर लो अल्लाह पर, अल्लाह ही इसके लिए काफ़ी है कि आदमी अपने मामलात उसके सपुर्द कर दे। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए लोगो जो ईमान लाए हो, जब तुम मोमिन औरतों से निकाह करो और फिर उन्हें हाथ लगाने से पहले तलाक दे दो तो तुम्हारी तरफ से उन पर कोई इद्दत लाजिम नहीं है जिसके पूरे होने का तुम मुतालबा कर सको, लिहाजा उन्हें कुछ माल दो और भले तरीके से रुख्सत कर दो। यहाँ यूँ लगता है कि उस ज़माने में कोई तलाक का ऐसा मसला आया था जिस पर अल्लाह सुबहान तआला ने बीच में रहनुमाई दे दी।
क्योंकि इस मौजू पर पीछे बात नहीं हो रही और ना ही आगे हो रही है, तो ये एक मामले का हल है या जवाब है। या अय्युहन नबी इन्ना अहललना लका अज़वाजका अल्लाती आतैता उजूरहुन। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपके लिए हलाल कर दी आपकी वो बीवियां जिनके आपने मेहर अदा किए, और वो औरतें जो अल्लाह की अता करदा लौंडियों में से तुम्हारी मिल्कियत में आईं, और तुम्हारी वो चचाजाद और फूफीजाद और मामूजाद और खालाजाद बहनें जिन्होंने तुम्हारे साथ हिजरत की, और वो मोमिन औरत जिसने अपने आप को नबी के लिए हिबा किया हो अगर वो उसे निकाह में लेना चाहें, ये रियायत खालिसतन आपके लिए है दूसरे मोमिनों की निस्बत, यानी औरों के लिए नहीं है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुछ अहकामात भी दूसरे मोमिनों से हटकर मुख्तलिफ थे क्योंकि आपकी एक ख़ास हैसियत थी, इसी तरह कुछ और चीज़ें भी आपकी खसूसियत में थी, इसलिए इस मामले में भी आपकी खसूसियत मुख्तलिफ है बाकियों के निस्बत। मसलन आप देखिए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तहज्जुद की नमाज फ़र्ज थी, हम आम मुसलमानों के लिए नहीं है, इसी तरह आपके लिए और आपके ख़ानदान के लिए सदका लेना हराम है, फिर इसी तरह आपकी मीरास तकसीम नहीं हो सकती थी, और मज़ीद भी आपके लिए कुछ ऐसी रियायतें थीं या ऐसी जिम्मेदारियाँ थीं जो दूसरों पर नहीं थीं, तो उसकी यहाँ वजाहत की जा रही है। हमें मालूम है कि आम मोमिनों पर उनकी बीवी और लौंडियों के बारे में हमने क्या हदूद आयद की हैं। आपको इन हदूद से इसलिए मुस्तस्ना किया है ताकि आपके ऊपर कोई तंगी ना रहे। इसका यह मतलब नहीं नऊज़ बिल्लाह कि आप ज़्यादा शादियाँ करना चाह रहे थे तो आपकी ये तंगी दूर कर दी गई। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 25 साल की उम्र में, ऐन जवानी की उम्र में, अपने से 15 साल बड़ी खातून से शादी की जो उस वक्त 40 साल की थी, अपनी जवानी एक तरह से गुजार चुकी थी, यानी हज़रत खदीजा। फिर 25 साल तक उनके साथ रहे कि आपने उस दौरान कोई और निकाह नहीं किया। जब वो फौत हो गई तो फिर आपने एक बेवा और उम्र रसीदा औरत यानी हज़रत सौदा से निकाह किया, और मज़ीद 4 साल वो आपकी ज़ौजियत में रहीं अकेली। फिर उसके बाद जब आपकी उम्र 53 साल से ज़्यादा हो चुकी थी तो उस वक्त अल्लाह सुबहान तआला ने मुतअद्दद मसलहतों की वजह से आपको ज़्यादा निकाह करने का इजाज़त दी और रुख्सत दी, क्योंकि आप आखिरी नबी थे और आपके ज़रिए अल्लाह ताला को दीन मुकम्मल करना था। मर्दों से मुतल्लिक तो बहुत सी चीज़ें बहुत से सहाबा सीख रहे थे, लेकिन ख़वातीन बराह रास्त आपसे इतनी आज़ादी के साथ बहुत से ऐसे मामला जो घरेलू ज़िंदगी से मुतल्लिक थे नहीं सीख सकती थी। तो उस पर अल्लाह सुबहान तआला ने एक इस मसलहत और बाकी और मसलहतें भी हैं जिनकी बिना पर आपको ज़्यादा शादियों की इजाज़त दी। और अल्लाह गफूर रहीम है, आपको इख्तियार दिया जाता है कि अपनी बीवियों में से जिसको चाहें अपने से अलग रखें, जिसे चाहें साथ रखें, जिसे चाहें अलग रखने के बाद अपने पास बुलाएं। इस मामले में आप पर कोई मज़ाक़ा नहीं है, कोई तंगी नहीं है, ये इसलिए ताकि आप ख़ानदानी ज़िंदगी की उलझनों का शिकार ना हो और अपना काम सुकून के साथ कर सकें। लेकिन इसके बावजूद, इतनी रुख्सत होने के बावजूद भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अजवाज के दरमियान हत्तुल वसा अदल फरमाया। इस तरह ज़्यादा तवक्को है कि उनकी आंखें ठंडी रहेंगी और वो रंजीदा ना होंगी, क्योंकि उन्हें मालूम होगा कि ये अल्लाह ताला की तरफ से आपको रुख्सत है, और जो कुछ भी आप उनको दोगे उस पर वो सब राज़ी रहेंगी। अल्लाह जानता है जो कुछ तुम लोगों के दिलों में है, और अल्लाह अलीम और हलीम है, बुर्दबार है। इसके बाद तुम्हारे लिए दूसरी औरतें हलाल नहीं, और ना इसकी इजाज़त है कि इनकी जगह और बीवियां ले आएं, खां उनका हुसन आपको कितना ही पसंद हो। अलबत्ता लौंडियों की तुम्हें इजाज़त है, अल्लाह हर चीज़ पर निगरान है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तदखुलू बुयूतन नबी इल्ला अन युज़ना लकुम। ऐ लोगो जो ईमान लाए हो, नबी के घरों में बिला इजाजत ना चले आया करो, ना खाने का वक्त ताकते रहो कि उस वक्त अचानक दाखिल हो जाओ जब खाने का वक्त हो, हाँ अगर तुम्हें खाने पर बुलाया जाए तो ज़रूर आ जाओ। अब यहाँ पर बज़ाहिर तो उस वक्त के मखसूस हालात को पेश नज़र रख कर अहकाम दिए जा रहे थे, लेकिन ये अब भी बाकी मुसलमानों के लिए वैलिड हैं, और इनके मुताबिक हमें अपनी माशरती ज़िंदगी की इस्लाह करनी चाहिए कि अखलाकी कायदा है कि जब खाने का वक्त हो उस वक्त बिला इत्तला दिए और अचानक किसी के घर नहीं चले जाना चाहिए, ताकि दूसरा शख्स कोई हर्ज महसूस ना करे। फिर इसी तरह यह है कि अगर कोई बुलाए तो दावत कबूल करनी चाहिए,
ये दूसरे के लिए खुशी की बात होगी, ये एक मसनून तरीका है। लेकिन दावत के लिए अगर गए हैं तो जब खाना खा लो तो मुंतशिर हो जाओ, ये नहीं कि फिर इंसान उसके बाद बैठ रहे और दूसरे के सारे काम काज में हरज डाले और उसका भी वक्त ज़ाया करे। फरमाया बातें करने में ना लगे रहो, क्योंकि हज़रत ज़ैनब के निकाह के मौके पर यही हुआ कि आपने जब वलीमा के लिए लोगों को बुलाया तो लोग खाने के बाद बैठ रहे और जब चले भी गए बाकी लोग तो दो लोग बहुत देर तक वहाँ से नहीं उठे। फरमाया तुम्हारी ये हरकतें नबी को तकलीफ देती हैं, मगर वो शर्म की वजह से कुछ नहीं कहते और अल्लाह हक बात कहने में नहीं शर्माता। और बाकी लोगों का भी यही हाल होता है कि हया की वजह से या मुरव्वत में आकर आने वाले गेस्ट के एहतराम में उनको कुछ कहा नहीं जाता कि अब आप घर चले जाएं, या घर वालों को आराम की ज़रूरत है या उन्हें कुछ और काम करना है। तो फरमाया कि वो तो खुद नहीं कुछ कहेंगे, लेकिन अल्लाह सुबहानु ताला हक बात बयान कर रहा है। और इस हुक्म पर भी इसी तरह अमल करना चाहिए जैसे हम दीन के बाकी अहकामात पर अमल करते हैं। लेकिन अफसोस ये कि बाज़ औक़ात दीन की तालीम आने के बावजूद भी लोगों के अंदर ये अख्लाक नहीं आता और इसकी वजह से फिर बहुत से ताल्लुकात भी ख़राब होते हैं। नबी की बीवियों से अगर तुम्हें कुछ मांगना हो तो पर्दे के पीछे से मांगो, यानी सामने से नहीं। यहाँ पर अज़वाज मुतहरात के लिए ख़ासतौर पर हिजाब का हुक्म आ रहा है कि आमने सामने डायरेक्ट उनसे लेन देन मत करो, बल्कि हिजाब के पीछे से करो। ये तुम्हारे और उनके दिलों की पाकीज़गी के लिए ज़्यादा मुनासिब है, यानी इसको आयत हिजाब कहा जाता है। और इसका मकसद क्या बताया जा रहा है कि इस तरह तुम्हारे दिल भी पाकीज़ा रहेंगे, उनके भी। अब आप देखिए, एक तरफ सहाबा कराम है और दूसरी तरफ अज़वाज मुतहरात हैं, और उनको कहा जा रहा है कि तुम एक आड़ के पीछे से बात करो ताकि दिलों में पाकीज़गी रहे। क्योंकि जब मर्द और औरतों के आज़ादाना इख्तलात होता है तो उसमें फिर इस चीज़ का एहतमाल होता है, जो बाद में बहुत से मसाइल का ज़रिया बन जाता है और उससे भी बाज़ वक़्त घरेलू ज़िंदगी में बहुत सी परेशानियां पैदा हो जाती हैं। अनस रज़ी अल्लाह अन्हु बयान करते हैं कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खादिम था, बग़ैर इजाज़त तलब किए घर में आता जाता था। एक दिन मैं आया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे बेटे ठहर जाओ, तुम्हारे बाद एक बात नाजिल हुई है, बग़ैर इजाज़त अंदर न आया करो। तो यहाँ अगर अज़वाज मुतहरात को ये हुक्म है तो बाकी लोग उनसे बेहतर तो नहीं हो सकते। तुम्हारे लिए यह हरगिज़ जायज़ नहीं कि अल्लाह के रसूल को तकलीफ़ दो, यानी उनकी अजवाज के साथ इतना फ्रीली मिक्सअप हो के या ओपनली बातें करके, और न ये जायज़ है कि उनके बाद उनकी बीवियों से निकाह करो, क्योंकि उनको माओ का दर्जा दे दिया गया। यह अल्लाह के नज़दीक बहुत बड़ा गुनाह है। तुम खा कोई बात जाहिर करो या छुपाओ, अल्लाह को हर बात का इल्म है। अजवाज नबी के लिए इसमें कोई मज़ायका नहीं कि उनके बाप, उनके बेटे, उनके भाई, उनके भतीजे, उनके भांजे, उनके मेल जोल की औरतें और उनके ममलूक घरों में आए, यानी उनसे पर्दा नहीं है। ऐ औरतो, तुम्हें अल्लाह की नाफरमानी से परहेज करना चाहिए, अल्लाह से डरना चाहिए। इन्नल्लाह काना अला कुल्ली शैइन शहीदा, अल्लाह हर चीज पर निगाह रखता है। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह और उसके मलाइका नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, यानी अल्लाह सुबहानु ताला आप पर बेहद मेहरबान है, आपकी तारीफ फरमाता है, आपके काम में बरकत देता है, आपका नाम बुलंद करता है, आप पर अपनी रहमतों की बारिश फरमाता है। क्यों? क्योंकि आपने अल्लाह सुबहानु ताला के अहकामात और जिम्मेदारियां जो आप पर डाली गई थी उनको बतरीके अहसन पूरा किया। यानी इताअत और वफा और इबादत का आला मेयार कायम किया। तो इसलिए अल्लाह सुबहानु ताला ने आपको अजीम शान एजाजात से नवाजा। मलाइका भी आपसे मोहब्बत करते हैं, वो आपके लिए रहमत की दुआएं करते हैं कि अल्लाह ताला आपको और ज्यादा बुलंद मर्तबे अता फरमाए, आपके दीन को बुलंद करे, आपके उम्मत पर रहम करे। तो ये मलाइका की आपसे मोहब्बत थी और ये इस तरह वो दुरूद भेजते हैं। और उसके बाद बाकी सबको क्या करना चाहिए? फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनु सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा, ऐ लोगो जो ईमान लाए हो तुम भी उन पर दुरूद और सलाम भेजो। हम सब के लिए लाजिम है
कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से सलाम और दुरूद भेजा करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दुरूशी पढ़ने से इंसान को जब एक दफ़ा पढ़ता है 10 नेकियाँ मिलती हैं, 10 रहमतें उस पर आती हैं, 10 गुनाह माफ़ होते हैं, 10 दर्जे बुलंद होते हैं, यानी बेपनाह फवायद हैं। और एक मरतबा एक सहाबी ने पूछा कि मैं अपनी दुआ का कितना हिस्सा दुरूद पढ़ूँ, तो क्या आधा पढ़ लूँ, एक तिहाई? फिर उसने आखिर में कहा कि अगर मैं सारी की सारी दुआ को ही दुरूद बना लूँ, यानी और कुछ ना मांगूँ, सिर्फ बैठ के दुरूद पढ़ लूँ, तो फरमाया फिर ये तुम्हारे हर गम और परेशानी के लिए काफ़ी हो जाएगी, यानी सारी ज़रूरतें इसी से ही पूरी हो जाएंगी। इतना फ़ायदा है दुरूद शरीफ पढ़ने का। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मुझ पर एक मरतबा दुरूद पढ़ेगा अल्लाह उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा और उसके 10 गुनाह माफ़ फरमाएगा। और भी बहुत सी अहादीस हैं इस सिलसिले में, और जो दुरूद न पढ़े वो सबसे बड़ा बखील है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो आदमी जिसके सामने मेरा तस्करा किया गया और वो मुझ पर दुरूद भेजना भूल गया तो उसने जन्नत का रास्ता ख़ता कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बखील वो है जिसके सामने मेरा जिक्र हो और वो मुझ पर दुरूद ना भेजे। और जब यह आयत नाजिल हुई तो सहाबा ने अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें ये तो मालूम है आप पर सलाम कैसे भेजते हैं, क्योंकि नमाज के अंदर अत्तहियात में सलाम आता है, अस्सलामु अलैका अय्युहन नबी व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, तो दुरूद कैसे भेजे? उस पर दुरूद इब्राहिमी आपने सहाबा कराम को सिखाया जो हम नमाज में पढ़ते हैं, लेकिन उसके अलावा भी मुख्तसर दुरूद पढ़े जा सकते हैं। और इंसान को उठते बैठते चलते फिरते दुरूद शरीफ पढ़ते रहना चाहिए, इससे अल्लाह की रहमतें नाजिल होती रहती हैं। फिर फरमाया, जो लोग अल्लाह और उसके रसूल को अजियत देते हैं उन पर दुनिया और आखरत में अल्लाह ने लानत फरमाई है और उनके लिए रुस्वा कुन अजाब मुहैया कर दिया है। वो क्या अजाब है, एक हदीस से पता चलता है। और जो लोग मोमिन मर्दों और औरतों को बेकसूर अजियत देते हैं, उन्होंने एक बहुत बड़े बहतान और सरी गुनाह का वबाल अपने सर ले लिया है। यानी एक तरफ तो नेक काम करे इंसान और दूसरी तरफ कोई ऐसी हरकत करे तो उसकी नेकियां भी ज़ाया हो जाती हैं। इसलिए इंसान को एक तरफ अच्छे काम करने चाहिए और दूसरी तरफ लोगों को दुख देने, तकलीफ देने, परेशान करने से परहेज़ करना चाहिए। यजीद बिन शजरा कहते हैं कि जहन्नम में कुएं हैं और हर कुएं में समुंदर के साहिल की तरह साहिल है, जिसमें कीड़े मकौड़े और बुख्ती ऊँट की तरह के सांप हैं और उसमें स्याह खच्चरों की तरह के बिच्छू हैं। ये कीड़े मकौड़े जहन्नमियों को होंठों और पहलुओं से पकड़ लेंगे, फिर उन पर ख़ारिश मुसल्लत कर दी जाएगी, यहाँ तक कि उनमें से कोई एक ऐसी जगह को खुजाएगा कि हड्डी नमूदार हो जाएगी, यानी ख़ारिश कर करके। उसको कहा जाएगा कि ये इस वजह से है कि तू मोमिनों को तकलीफ पहुंचाता था। और यहाँ पर बोहतान की बात ख़ास तौर पर की गई कि ऐसा ऐब किसी के ऊपर लगाना, ऐसा इल्ज़ाम लगाना कि जो उस इंसान ने गलती की ही ना हो, कसूर किया ही ना हो, उसकी तरफ उसको मंसूब करना। गीबत वो होता है जो इंसान को किसी ऐसे ऐब से मुत्तहम करना जो उसके अंदर हो, यानी उस बुराई का जिक्र करना जो मौजूद हो, और अगर ना हो तो वो बोहतान होता है, इन जिसको हम आम जबान में इल्ज़ाम तराशी कहते हैं। इससे दूसरे को अजियत होती है और ऐसी अजियत देने वाले खुद बुरे अंजाम से दो चार होंगे। या अय्युहन नबी कुल अज़वाजिका व बनातिका व निसाइल मुमिनीन व निसाइल मुमिनीन युदनीन अलैहिन्न मिन जलाबीबिहिन ज़ालिका अदना अन युरफन फला युज़ैन व कान अल्लाहु गफूरर रहीमा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अपनी बीवियों और बेटियों और अहले ईमान की औरतों से कह दीजिए कि अपने ऊपर अपनी चादरों के पल्लू लटका लिया करें, यह ज़्यादा मुनासिब तरीका है ताकि वो पहचान ली जाएं, सताई ना जाएं, अल्लाह ताला गफूर रहीम है। यहाँ अल्लाह सुबहान ताला ने जब एक मुसलमान औरत को हिजाब का हुक्म दिया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से कहलवाया
खिताब आपको किया, या अय्युहन नबियो, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुल अज़वाजिक, आप कहिए अपनी बीवियों को, सबसे पहले आपके घर वाले नमूना बने, फिर व बनाते का आपकी बेटियों को, व निसाइल मोमिनीन, और सारी मोमिन औरतों को। पीछे कुछ अहकाम थे जो खास अजवाज मुतहरात को मुखातिब करके दिए गए थे, उन अहकाम को हम इनडायरेक्टली लेंगे क्योंकि अजवाज हमारे लिए रहनुमा है, नमूना है, तो हम उनके नमूने को देखेंगे। लेकिन यहां पर बराह रास्त सारी मोमिन औरतों को खिताब करके फरमाया जा रहा है कि वो क्या करें, युदनी ना अलैहिन्ना, अपने ऊपर से लपेट लें, मिन जलाबी बिहिन्ना, अपनी चादरों में से। सूरत नूर में जो बात की गई थी वो जिस्म के लिबास की थी जो घर के अंदर आमतौर पर पहना जाता है, यानी कमीज शलवार हो, या किसी भी मुल्क का या किसी भी कल्चर के हिसाब से जो पहला ड्रेस जो जिस्म के साथ लगता है, और फिर उसमें खास तौर पर सीना ढांकने की बात थी। यहां पर घर से बाहर निकलते वक्त एक मुसलमान औरत को किस तरह का लिबास पहनना चाहिए उसकी साफ वजाहत कर दी गई कि वो जिलबाब में निकले। जिलबाब कहते हैं बड़ी चादर को, यानी उसकी कमीज शलवार के ऊपर से उसकी जेब जीनत ढांपने के लिए वो चादर ओढ़ें और उसका कुछ हिस्सा लटका भी लें, यानी घूंघट निकाल लें, या किसी भी तरह अपने अपने आप को मजीद कवर करें ताकि अपनी जीनत और जेब जीनत को छुपा सकें। यह तरीका ज्यादा मुनासिब है कि पहचान ली जाए कि ये एक मुसलमान औरत, यानी हिजाब मुसलमान औरत की आइडेंटिटी है, और वह सताई ना जाए, क्योंकि अगर उनका लिबास मुख्तसर होगा तो दूसरे उनको बिला वजह तंग करेंगे, उनके ऊपर आवाजें कसेंगे या उनसे कोई उन छेड़छाड़ करेंगे। तो मुसलमान औरत जब अपने एक ऐसे ड्रेस के अंदर होगी तो वो बहुत से फितनों से महफूज हो जाएगी। अल्लाह ताला गफूर रहीम है, इसलिए उसने ये हुक्म दिया है तुमको। ये औरत के ऊपर कोई जुल्म नहीं, कोई जबर नहीं, कोई उसको परेशान नहीं किया गया, बल्कि उसके लिए उसकी इज्जत और इस्मत की हिफाजत का जरिया बनाया गया। उस पर अल्लाह सुबहान तआला ने एक रहमत फरमाई उसको ये तरीका सिखाकर कि वो अपनी हिफाजत कैसे करे। अगर मुनाफिकीन और वो लोग जिनके दिलों में खराबी है और वो जो मदीना में हिजान अंगेज अफवाहें फैलाते हैं अपनी हरकतों से बाज ना आए तो हम इनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए तुम्हें उठा खड़ा करेंगे। क्योंकि मुनाफिकीन जो थे वो आमतौर पर ख्वातीन को सताते थे और भी तंग करने वाले काम कर रहे थे, तो उन्हें एक धमकी दी जा रही है कि तुम अपनी ऐसी बातों से और ऐसे प्रोपेगंडे से बाज आ जाओ वरना तुम्हारी शामत आएगी, फिर वह शहर में मुश्किल ही से तुम्हारे साथ रह सकेंगे, उन पर हर तरफ से लानत की बौछार होगी, जहां कहीं पाए जाएं पकड़े जाएंगे और बुरी तरह मारे जाएंगे। ये अल्लाह की सुन्नत है जो ऐसे लोगों के मामले में पहले से चली आ रही है, और तुम अल्लाह की सुन्नत में कोई तब्दीली ना पाओगे। यानी अल्लाह ताला का एक सलसल एक तरीका रहा है पिछली उम्मतों में भी कि इस किस्म के लोग मुफसिद और जो लोगों को तंग करने वाले सताने वाले हैं, फिर अल्लाह ताला उनको दूसरों के जरिए उनका कला कमा करवाता है ताकि माशरे के अंदर एक अमन अमान पैदा हो। लोग तुमसे पूछते हैं क्यामत की घड़ी कब आएगी। असल में मुनाफिकीन और कुफार जो थे वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अजराह मजाक ये सवाल करते थे। इसका यह मतलब नहीं था कि उन्हें बहुत दिलचस्पी थी कि पता चल जाए तो अपनी तैयारी करें। कहो उसका इल्म अल्लाह ही को है, ये इल्म तो उसने अपने नबी को भी नहीं दिया। तुम्हें क्या खबर, शायद कि वो करीबी आ लगी हो, और हर शख्स की मौत के साथ ही उसकी क़यामत शुरू हो जाती। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क़यामत से पहले मखसूस लोगों को सलाम किया जाएगा, तिजारत आम हो जाएगी, हत्ता कि बीवी तिजारती उमूर में अपने खावन की मदद करेगी। नीज कतः रहमी, झूठी गवाही, सच्ची शहादत को छुपाना और लिखाई पढ़ाई भी आम हो जाएगी। बहरहाल ये यकीनी अमर है कि अल्लाह ने काफिरों पर लानत की है और उनके लिए भड़कती हुई आग मुहैया कर दी है जिसमें वो हमेशा रहेंगे, कोई हामी और मददगार न पा सकेंगे। यौम तुक़ल्लबु वुजूहुहुम फिन्नार यकूलूना या लैतना अतअनल्लाह व अतअनर रसूला, जिस रोज उनके चेहरे आग पर उलट पुलट किए जाएंगे उस वक्त वो कहेंगे काश हमने अल्लाह और रसूल की इताअत की होती, यानी अपने किए पे सख्त पछताएंगे। यानी जो लोग भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नाफरमानी करें ये उनका अंजाम बताया जा रहा है। हम आमतौर पे कहते हैं अच्छा कुरान में लिखा है चलो ठीक है ये तो हम मान लेंगे, लेकिन अगर
नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पता नहीं ठीक भी है या नहीं, नहीं मालूम करो कि ठीक है या नहीं, अहले इल्म से पूछ लो। कुरान मजीद हमें यही बताता है कि जिस बारे में तुम्हें खुद इल्म ना हो तो इल्म वालों से मालूम कर लो। लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बातों को अहमियत ना देना और अपनी मनमानी करना ये दुरुस्त ना होगा। हमें कोई हक नहीं कि अपनी ज़ात को उन पर तरजीह देकर अपनी अक़ल के पीछे चलें और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत को छोड़ दें। तो जो लोग ऐसा करेंगे फरमाया वो क़यामत के दिन फिर तमन्ना करेंगे काश हमने अल्लाह और रसूल की इताअत की होती, कहेंगे ऐ हमारे रब हमने अपने सरदारों और बड़ों की इताअत की और उन्होंने हमें राह रास्त से बेराह कर दिया, उन्होंने हमें भटका दिया अपने पीछे लगा के। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दज्जाल से ज़्यादा एक और चीज़ मेरी उम्मत के लिए ज़्यादा खौफनाक है, वो हैं गुमराह करने वाले इमाम। ऐ रब उनको दोहरा अजाब दे और उन पर सख्त लानत कर, यानी क़यामत के दिन वो जाकर उनसे बेजारी का इजहार करेंगे। फिर फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनु ला तकूनू कल्लज़ीना आज़ौ मूसा, ऐ लोगों जो ईमान लाए हो उन लोगों की तरह मत बन जाओ जिन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम को अज़ियतें दी थी, यानी तुम अपने पैगंबर के साथ वो मामला ना करो जो बनी इसराइल ने मूसा अलैहिस्सलाम से किया। मसलन गाय का मशहूर वाक़या है कि जब उन्होंने उनको हुक्म दिया कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि गाय ज़बह करो तो उन्होंने तरह तरह की हुज्जतें शुरू कर दी और बात मान के नहीं देते थे। इसी तरह जब वो कोहे तूर पर गए तो पीछे से बछड़े को माबूद बना लिया, रास्ते में देखा कि कौम बुतों की इबादत कर रही तो कहा मूसा हमें भी ऐसे बुत चाहिए, और इसके अलावा भी बहुत सारी चीज़ें थी जिसमें वो अपने पैगंबर को सताते थे। तो मना किया गया कि तुमने ऐसा नहीं करना, पीछे बता दिया गया कि जो अजियत देते हैं उनका अंजाम बड़ा भयानक है। फिर अल्लाह ने उनकी बनाई हुई बातों से उसकी बरात फरमाई। एक ख़ास वाक़े की तरफ इशारा है जिसमें मूसा अलैहिस्सलाम पर इल्ज़ाम लगाया गया था तो अल्लाह ताला ने उस इल्ज़ाम से उनको बरी कर दिया और वो अल्लाह के नज़दीक बहुत बाइज्जत थे। ऐ ईमान लाने वालो अल्लाह से डरो और ठीक बात किया करो, यानी दुरुस्त बात, हकीकत पर मबनी बात, स्ट्रेट फॉरवर्ड, अल्लाह तुम्हारे आमाल दुरुस्त कर देगा और तुम्हारे कसूरों से दरगुजर फरमाएगा। जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे उसने बड़ी कामयाबी हासिल की, यानी कामयाबी का नुस्खा यही है कि अल्लाह रसूल की बात मानो। इन्ना अरदनल अमानत अला समावाति वल अर्दि वल जिबाली फअबैना अन यहमिलनहा व अशफक़ना मिनहा व हमलहल इंसान इन्नहू काना ज़लूमन जहूला, हमने इस अमानत को आसमानों और ज़मीन और पहाड़ों के सामने पेश किया तो वो उसे उठाने के लिए तैयार न हुए और इससे डर गए, मगर इंसान ने उठा लिया, बेशक वो बड़ा जालिम और जाहिल है। ये अमानत क्या है, इसकी मुख्तलिफ तरह इंटरप्रिटेशन की गई है लेकिन इससे एक माना है इख्तियार, चॉइस, काम की आज़ादी। तो इंसान को जब ये चॉइस दी गई तो उसने इसे इख्तियार कर लिया, जबकि बाकी मखलूक ने कहा कि बहुत मुश्किल काम है क्योंकि उसके बाद फिर हिसाब बहुत सख्त है। इसी तरह एक और रिवायत में आता है कि आदम अलैहिस्सलाम पर जब ये बात पेश की गई कि क्या तुम इसे कबूल करते हो कि अगर अच्छा काम करो तो जज़ा मिले और बुरा करो तो सज़ा मिले, तो उन्होंने कहा कि हाँ, जबकि बाकी मखलूक ने इसे कबूल नहीं किया। तो ये दरअसल बहुत भारी चीज़ है कि इंसान के लिए एक बहुत मुश्किल मरहला है, क्योंकि आम तौर पर नेकियों से ज़्यादा दूसरी चीज़ें ज़्यादा हो जाती हैं। इस बारे अमानत को उठाने का लाजमी नतीजा ये है कि अल्लाह मुनाफिक मर्दों और औरतों और मुशरिक मर्दों और औरतों को सज़ा दे, क्योंकि वो फिर उसके अपनी चॉइस या इख्तियार को सही इस्तेमाल नहीं कर रहे, और मोमिन मर्दों और औरतों की तौबा कबूल करें, यानी कि अच्छे काम करते हुए भी भूल चूक हो जाती है तो अल्लाह ताला उनकी तौबा कबूल करके उनको बेहतरीन जजा दे। वकान अल्लाह गफूर रहीमा, और अल्लाह गफूर रहीम है।